नमस्कार, स्वागत है आपका चौकसी हॉस्पिटल में। आज हम एक केस के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि हाई रिस्क डिलीवरी के बारे में है। 15 अगस्त 2023 को ये केस हमारे पास आया था। जब हमारे पास ये केस आया था बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड कंडीशन में आया था और क्या केस में प्रॉब्लम थी, क्या उसमें टेक्निकल कंडीशन थी। तो आज हमारे साथ सामने जो बैठे हैं डॉक्टर राशि राय चौकसी हॉस्पिटल से, उसके बाद जो हितग्राही थी ममता सराठे, उसके बाद उनके हस्बैंड आकाश सराठे। तो सबसे पहले हम डॉक्टर राशि राय से ये जानेंगे कि ये केस कैसा था, ऑन अराइवल इसमें क्या प्रॉब्लम थी, क्या टेक्निकलिटीज थी, इसके बारे में हम मैम से सबसे पहले जानेंगे। नमस्ते, मैं हूँ डॉक्टर राशि राय फ्रॉम चौकसी हॉस्पिटल। हमारे साथ हमारी पेशेंट बैठी है ममता सराठे, जो कि 15 अगस्त के दिन हमारे यहाँ आई थी। जब वो आई थी तो वह 9 महीने के गर्भ से थी। उनके बच्चे का विकास पूरी तरीके से नहीं था, कमजोर था बच्चा। सांस लेने में उन्हें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। उनका सैचुरेशन SpO2 जिसे अपन कहते हैं वो बहुत ही कम था, 85% था, वो भी ऑक्सीजन में। मेनली वह यहाँ पे जो उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही थी, तो उनको जो डिलीवरी के टाइम किसी किसी को क्या होता है, जो अपना हार्ट होता है वो अच्छे से पंप नहीं कर पा रहा था ब्लड, उसके कारण से उनका जो सैचुरेशन था बहुत ही कम था, 85% था। और जो हार्ट पंप कर रहा था ब्लड, उसकी जो थी वो भी बहुत ही कम था, सिर्फ 18-20% कर रहा था। तो जैसे ही वो यहाँ पे आई, सबसे पहले मेडिकल इमरजेंसी मानते उनको सबसे प्राथमिकता दी गई और डॉक्टर अमित चौकसी के मार्गदर्शन में उनको CPAP पे डाला गया और तुरंत ही उनका ट्रीटमेंट चालू किया गया। उनका मेन कारण जिसके कारण से सांस फूल रही थी और हार्ट पंप नहीं कर पा रहा था, उस डिलीवरी के कारण था। तो सबसे पहले तो यही था कि उनकी डिलीवरी जल्दी से जल्दी करानी है, क्योंकि वो उस कंडीशन में नहीं थी कि अपन उनका सिजेरियन ले सके, नॉर्मल डिलीवरी। क्योंकि सिजेरियन में ऐसी कंडीशन में जब सैचुरेशन इतना ज़्यादा कम है और हार्ट पंप नहीं कर पा रहा था ब्लड इतना अच्छे से, तो इसलिए उनको नॉर्मल डिलीवरी के लिए सब उनको जितने भी इमरजेंसी ड्रग्स थे उस टाइम पे दिए गए और उनको नॉर्मल डिलीवरी के लिए ट्रीटमेंट चालू किया गया। नॉर्मल उनका अच्छे से प्रोग्रेस हो रहा था, लेकिन प्रोग्रेस होते होते फिर साथ ही साथ उनको डिलीवरी के टाइम झटके भी आ गए। उनका BP बढ़ गया और उनको झटके भी आ गए। जैसे बच्चा बाहर आने लगा, लेकिन सब कुछ अच्छा रहा, डिलीवरी हो गई, उसके बाद उनका BP भी कंट्रोल हो गया। जो इमरजेंसी ड्रग्स है जिसे बैक्सेल्फ कहते हैं, उसके द्वारा उनका BP कंट्रोल हुआ, झटके जो है वो कंट्रोल किए गए और जैसे ही डिलीवरी हुई उसके बाद उनका रिकवरी जो है वो बेटर हो गया। उनका जो रिकवरी, जो हार्ट पंप नहीं कर पा रहा था और सैचुरेशन इतना ज़्यादा कम हो रहा था, वो अच्छे से वेल मैनेज्ड हो गया। बेबी भी अच्छा रहा, ऑल्दो थोड़ा सा वीक था, बेबी फुल टर्म था, लेकिन उसका वेट कम था, 1.9 kg था, लेकिन उसको भी NICU में 3 to 4 days रखा गया। उसके बाद बच्चा अच्छा रहा, माँ को दे दिया गया और 24 आवर्स के बाद माँ की रिकवरी बहुत अच्छे से हुई, क्योंकि डिलीवरी टाइमली हो गई और जो भी उसको डिलीवरी के बाद जो भी उसके कॉम्प्लिकेशंस थे, यानी कि झटके आना, उसको भी बहुत अच्छे से मैनेज किया गया। जो हार्ट की रिकवरी थी उसको CPAP में रहा, मरीज 24 घंटे के बाद भी रहा, उसके साथ उसकी रिकवरी बहुत अच्छी हो गई। और ये सब जो हुआ है ये डॉक्टर्स के एफर्ट तो थे ही थे, लेकिन साथ ही साथ जो हमारा मरीज है उसने भी बहुत, और उसके परिजनों ने भी बहुत अच्छे से कॉपरेशन किया। जो भी चीज उनसे कहा गया, जैसे कि ब्लड की भी बहुत ज्यादा कमी थी, तो उन्होंने तत्काल ही हर चीज का अरेंजमेंट किया। मरीज को डिलीवरी के दौरान और डिलीवरी के बाद 3 ब्लड चढ़ाए गए, 2 FFP चढ़ाए गए। तो परिजनों ने उस चीज का कॉपरेशन किया, मरीज की हालत समझते हुए। जबलपुर यहाँ पे नरसिंहपुर में कभी कहीं पे भी FFP उपलब्ध नहीं होते, प्लेटलेट उपलब्ध नहीं होते, लेकिन परिजनों ने बहुत अच्छे से कॉपरेशन किया। वह तत्काल ही जबलपुर से उन्होंने अवेलेबल कराया। उस तरीके से एक टीम वर्क होने के कारण डॉक्टर्स प्लस नर्सों का एफर्ट प्लस उनके जो रिश्तेदार हैं, उनका हस्बैंड और उनके साथ वालों ने अच्छे से कॉपरेट किया, तो ये केस अच्छे से मैनेज हो पाया, टाइमली उसको हर ट्रीटमेंट मिल पाया। थैंक यू मैम। एक और जो बात है, जैसे नरसिंहपुर शहर में
वेंटिलेटर पे कभी डिलीवरी नहीं हुई है, ऐसा मुझे नॉलेज है। तो ये डिलीवरी नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर पे कराई गई थी, जैसा कि मैडम ने बताया। मैम से एक दो बातें और जानना चाहेंगे, जैसे कि इनके डिलीवरी के टाइम ब्लड इन्वेस्टिगेशन किए गए थे, उसमें इनके लीवर एंजाइम भी बढ़ा था, प्लेटलेट भी काफ़ी कम थे और बीपी भी काफ़ी बढ़ा। तो मैम आपसे ये जानना चाहेंगे, मतलब ये क्या सिचुएशन रहती है? इसको पूरा तो नहीं, लेकिन हाँ एक हेल्प सिंड्रोम होता है जिसमें कि खून की भी कमी होती है, लिवर एंजाइम्स बढ़ जाते हैं, प्लेटलेट कम होते। तो ये तीनों चीजें मरीज में थी। लिवर एंजाइम्स उनके बढ़े हुए थे, प्लेटलेट कम थी। उसको उसी को देखते हुए ये डिसीजन लिया गया था कि ऑपरेशन तो नहीं हो सकता, लेकिन हाँ नॉर्मल डिलीवरी जितनी जल्दी हो सके उतनी अपन उसको करानी है, क्योंकि उसके बाद ही ये सब चीजें जो होती हैं जो कि प्रेगनेंसी के कारण ही हुई हैं। ये सब जो सिम्टम्स हुए हैं, हार्ट ने काम करना बंद कर दिया है और ये सब जो ब्लड में चेंजेस आए, ये सब डिलीवरी के कारण ही हुआ है, जिसको अपन कहते हैं प्री एक्लेम्शिया स्टेज में आई थी पेशेंट। और वो फिर बाद में डिलीवरी होते होते ऑल्दो सब इंजेक्शंस दिए गए थे, लेकिन उसके बाद भी उनको झटके आ गए थे, वो एक्लेम्शिया में कन्वर्ट हो गई थी। लेकिन उसको टाइमली मैनेज कर लिया गया। उनको ब्लड में जो भी दिक्कतें थी उसके लिए 3 होल ब्लड, 2 FFP और 2 प्लेटलेट चढ़ाए गए थे। जी मैम, जैसा कि आपने बताया कि इनके प्लेटलेट काफ़ी कम थे, उस कंडीशन में भी इनका नॉर्मल डिलीवरी परफॉर्म किया गया, जो कि हमारे लिए एक उपलब्धि है। अब मैं जो ममता सराठे जी हैं, उनके हस्बैंड आकाश सराठे जी से सबसे पहले फीडबैक लेना चाहूँगा। तो जब डिलीवरी होने वाली थी या हो रही थी, उस समय आपकी जो श्रीमती है वो तो सेमी कॉन्शियस अनकॉन्शियस ही थी। तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि उस दौरान जो भी ट्रीटमेंट दिया गया, जैसा भी सर्विस आपको मिला हॉस्पिटल की तरफ से, आप उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे या कितना आप उससे संतुष्ट हैं? पूर्णतः 100% संतुष्ट हूँ कि पूर्णतः इलाज मिला मुझे यहाँ पे, और ममता का बहुत अच्छी तरीके से ख्याल रखा गया और सही इलाज हमें मिला। ठीक है, अब मैं ममता जी से जानना चाहूंगा कि डिलीवरी के बाद आपको अब कैसा फील करते हैं? क्या आप स्वस्थ हैं? जैसा कि मैडम ने बताया कि आपका हार्ट काफी कम काम कर रहा था, इजेक्शन फ्रैक्शन कम था, अब आप क्या अपने नॉर्मल लाइफ जी पा रहे हैं, स्वस्थ हैं? जी सर, मैं बिल्कुल एकदम फिट हूँ। जी धन्यवाद। जैसा कि आपने देखा कि 15 अगस्त 2023 को ये डिलीवरी, एक हाई रिस्क डिलीवरी हमारे यहाँ परफॉर्म हुई थी। उसके बाद अगस्त से ये नवंबर आ गया है, 3 महीने लगभग हो गए हैं। तो आप बिल्कुल स्वस्थ हैं और इजेक्शन फ्रैक्शन का इनका दोबारा इको करके भी देखा गया था, तो हार्ट इनका बढ़िया काम कर रहा था। तो अभी के लिए बस इतना ही, आगे ऐसे और भी केसेस आपके लिए लाते रहेंगे। धन्यवाद।